So we are here on Hermit Merchant Shack. This guy does not have anything of my use for now. But I will buy this. Not now. Okay, we are there, right? Upgrade. How much do I need? I need 184. So almost 20,000. सब दिखाता है जहाँ पे वही मैं ढूंढ रहा हूँ। हाँ, टूल्स में दिखाता है। So as you can see, I did not even care about remembrance of the full moon, and I did not take it to the finger reader. So this is 13, 12. I need almost 11,000, so let's go for one of these. Excess that if I die here repeatedly, I don't know. There's a boss here that comes at night, some ring bearing hunter. As I said earlier, we are giving everything to mind now, and next we are going for faith, because there will be some bosses like Elden Beast, and there will be some bosses like whatever that Rykard that you have to shoot from far. So there, if you have like some good stats on faith, you can do some good damage. So I will not increase it now, but when I face those bosses, I will just use my larval tier once and give all from my mind and strength to faith. Like if I have strength 50 or 60, then I will give 60 plus mind 50, 110. I know it will only increase to 99, but I will max this faith thing, then I can use the weapon very moderately there. Okay, so, oh, I am using this now. Not now, bro. Not with this boss. I'm not playing with this boss. I need to kill this boss. Like, he is someone I detest. Charger attack here, and yeah, let's rest up until night time, and we have to do it again. I think I will check first
Then if the oh, he's still here, so I have to do it again, I think. I can't see the merchant, so yes, he's here. This is what happens when I mark the enemy like that. I don't have to mark the enemy. Okay, I can do this. This is easy, man. I just have to use the perfect timing to do it. Okay, 1370 क्या करना है देखो. Item exceeding maximum have been placed in chest. दूर से ही दिख जाता है, दो बार करना पड़ता है, फिर भी मैं देख लूंगा क्या वो है. दिस टाइम फॉर श्योर आई एम डूइंग दिस राइट. Health gone. Should be very wary about his health now. To keep distance from this guy, as he has very long reach. Come on, bitch! I have to also try and not get stuck in any other places. As soon as he sees me, I knew it, he will surrender. Sala aise fasna nahi hai bhai. एकदम मार जाना है. एक ही टाइम है जिस पे तुम दो हिट मार सकते हो. नॉर्मली एक हिट में ये खत्म कर देता है खेलना. डोंट वरी, हिज सॉर्ड विल नॉट रीच हियर.
We got medicine peddlers bell bearing. Now I will go back to the round table. They will have lost grace now because my maiden has left. Yes, my maiden has left. इसका एक काम करता हूँ, उससे कुछ मिलेगा तो नहीं, उसका रिमेम्बरेंस का कुछ कर लेता हूँ. आई थिंक 70 इंटेलिजेंस इनकार्नेट फुल मून 47 एपिक कॉस्ट एंड दिस वन इज कैरियन रिगल स्पेक्टर. सॉसरी स्केलिंग इज 60. So for both of them I have to get my intelligence to 60. हाँ वही प्रोसेस नहीं, वही प्रोसेस नहीं है भाई. माइंड 60 करना है, इंटेलिजेंस 60 नहीं करना था. सो आई डोंट नीड एनी ऑफ दिस वेपन्स. कैन आई लाइक यूज दिस ऑन एनी काइंड, लाइक चलो उसके पास चलता हूँ. वहाँ पे मेरे पास अभी 5 या 6 बेल बियरिंग्स हैं. आई हैव लाइक 5 और 6 बेल बियरिंग्स नाउ. सेलोविस इज डेड, सो आई कैन गिव सेलोविस बेल बियरिंग टू nothing more came in this. If I give medicine peddlers well bearing, फॉर्म पिकर्स मुझे पता नहीं है किसको देना है यार. ओके सो आई एम गोइंग टू गिव पीडीएस डेथ, सो आई एम गोइंग टू ऑफर पीडीएस वेल बियरिंग. आई ऑलरेडी हैव फिंगर सेल. Give D's bell bearing to Queen Lady for now, but I will offer this medicine peddler's bell bearing to. Naya kya hai? Naya ye sab aata hai. Okay. So yeah. You can buy these things from Thops Bell Bearing. Thops is not that powerful. Rogers Bell Bearing, we have already bought all of this. Celebrities Bell Bearing, I can buy this. Releases Cold Mist before cast trap. I think the powerful one is
this one, I think. This or this one. Can come back anytime. So if you go to Bostock's bell bearing, these things are available. Radius bell bearing, these things are available. Celestial Dew, Shield, this weapon. I already bought this larval tear and everything else. Ashes bell bearing gives us these things. Mimic tear. Sorry, Grace Mimic and this full finger. Ballista Gold. So you can see I have marked on the place that is also near Hermit Merchant Shack, and this boss also arrives at night, so we will pass time. I think it's around night. Yeah, it's already night. So we'll go on this way. Something is coming. Feel it. Death bird. Ooh, that is close. I have to get my stamina back. Don't get stuck on this. My horse, don't die. Come on, one more hit. Yeah. What we get? Twin Bird Kite Shield. Not bad. Go back to Hermit's Merchant Shack there. So I marked three places. First we'll go to Capital Rampart and then we'll go to those places. Two of them are, there are two grace points. So we'll go out first. And go to this point, to the marker one. I think that is marker one here. I hope I'm going the right way. I go down. Okay, so marker one. Now I am almost down there. We have to go that way. Marker one, now we are going after marker five. I will
clear the beast so that it break this. Come on, break this. What are you doing? Come on, break this. क्या रहा है ये? अरे मेरे से टूट सा तो मैं तोड़ देता भाई गांडू। टाइम वेस्ट करा रहा है। सो दिस इज अ प्लेस वी गो डाउन। Came to the other place by accident. And found a grace. Wow. Okay, I will change my flux charge. So this is Auriza's hero's grave. फिर से गेम क्रैश हो गया था साला। ये तो भाई कॉलोसल वो का नहीं स्ट्रेट सोड कैसा सोड है। मेरे को बेचना पड़ेगा यार, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। गोल्डन एपिटाथ ही मिला ना, बाप रे इसके लिए फेथ 14 चाहिए। बॉस फाइट तो इधर ही होगा भाई। इन लोगों से संभल के रहना पड़ेगा भाई। फिर से वो जगह, अबे मैं तो थक गया भाई सबसे, सच में थक गया मैं। और अभी किसी को मार भी नहीं सकता, वो लाइट जहाँ पे है वहीं पे जाके उसको मार सकता हूँ। सबसे सेफ जगह है, मैं तो भूल गया था ये घूमेगा जब तक तो खत्म कर देगा। एक काम करता हूँ, बोल्ट से कोशिश करता हूँ मारने का, ठीक है? बोल्ट तो है अपने पास, तो चार्ज कर लेता हूँ, चार्ज अपना चेंज कर लेता हूँ। ये तो बॉस फाइट के पहले कर लूँगा, फिर से कोशिश करने में क्या दिक्कत है ना। ये लोग बहुत हार्ड डैमेज से ही मरता है और ऐसे नहीं मरे हुए। कोल्ड रख लेता हूँ।
के लिए ज़्यादा दूर नहीं जा पाऊँगा भाई, मेरे को रुकना पड़ेगा। ये एक चांस है, भागो भागो भागो। ज्यादा आगे भी नहीं जाना है, ज्यादा दूर भी नहीं जाना है, और परफेक्ट टाइम का वेट करना है, लेकिन नहीं हुआ कुछ भी। अच्छा नीचे ही जाना है, ठीक है। आगे मुझे जाने का कोई रास्ता नहीं मिल रहा। इफ यू गो बिहाइंड हिम एंड यू डाई व्हाइल दैट देन यू आर डेड। से भी किधर भी मत कूदना भाई, पहले एंगल सही करो और फिर उतरो। हाँ
7. क्या भाई, लीवर उवर मिलेगा कि नहीं? किधर मिलेगा लीवर? बॉस तो कोई दरवाजे के पीछे ही होता है हमेशा, ये तो कभी चेंज नहीं हुआ। वल्गर मिलिशिया एशेस फाउंड सीडी, लेट्स सी व्हाट इज वेटिंग फॉर मी अप देयर। बहुत बड़ा सीढ़ी दे दिया यार। हाँ, ऊपर से तो चल रहा है। सारे बॉस भाई नहीं, इजी नहीं है। नीचे से जा रहे हैं लोग, ऊपर कुछ तोड़ने का भी नहीं है क्या? इधर से घूम के चला जाएगा। वेरी लेस टाइम टू गो देयर। ओ समझ में आएगा कैसे जाना है, एकदम इसके पीछे भी जाना है। चलो दौड़ो बेटी, शो गया। चुका है लेकिन उसको फिर भी मेरे को मारना है। I just hope this boss is not that hard. Two of this. मैं स्पीयर यूज करूं, मैं देख सकता हूँ 73,000 तो है आराम से जवान रहेगा, लेकिन ये लोग पीछे से मारता रहेगा ना भाई। दोनों को एक साथ तो फेस ही नहीं करना है।
अबे यार ये भाई सही नहीं है, इसका पॉइंट करना पड़ता ना भाई। चलो कोई बात नहीं, एडजस्ट कर लेंगे। इस बार बोल्ट से ही स्टार्ट करूंगा, ठीक है। डैमेज ज्यादा है, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कौन सा क्या है। ये वाला थोड़ा फास्ट है, ये वाला थोड़ा स्लो है। अगर रेल से बाहर रह के मैं अटैक कर सकता हूँ, एक अटैक लगते बचा हुआ भाई, मुझे अभी वो थोड़ा अलग है। गया, बच गया भाई, कैसे बचा मेरे को नहीं पता। चांस तो दे एटलीस्ट।
एक रहा तो भाई उसको तो मैं से छोड़ूंगा भाई। अरे इट वाज टू क्लोज, आई एम वेरी क्लोज टू किलिंग वन गाय। अबे साला यही मुझे मार देगा। कंसेंट्रेशन जाता है ना मेरा इधर। हाथ हिलाता रह जाता हूँ पूजा खत्म नहीं होगा भाई, मेरे मरने के बाद ही पूजा खत्म होगा। और दो या तीन हिट चाहिए उसको मरने के लिए। इतना स्पीड से आता है ना तुम्हारे पीछे पीछे, इसको बस थोड़ा सा दूर ले जाऊं फिर मैं अटैक कर सकता हूं, लेकिन ये अटैक के बीच में अटैक कर देंगे। मेरे
God, her God. इसको इधर लोड करता हूँ जिससे कि ये उधर आए और मैं उधर से उसको अटैक करूँ। यू हैव टू हैव अ स्ट्रेटजी है या दे विल टेक डैमेज बट दिस क्रूसिबल नाइट इज वेरी क्लोज टू डेथ। 4 hits, maybe 3 hits or 4 hits. इसलिए पीछे पीछे घूम रहा है। पूजा खत्म नहीं हो रही, बोला ना मैंने मेरा मौत के साथ पूजा खत्म हो गया, मरूंगा उसके बाद ही पूजा खत्म होगी। बाप रे बाप, मैं तो देख ही नहीं रहा हूँ। थोड़ा स्टैमिना तो इकट्ठा करने दे, फिर अटैक कर भाई। बॉस फाइट अभी तक का गया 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 गया। और कुछ अटैक बाकी है तुम लोग का तो वो भी कर दो भाई। मैंने 3 हिल की है गलती से। पीछे रह जाता है, इसको इधर वेट करो जिससे कि इसका खाली रहे। एक बैक स्टैबिंग अटैक से तो बचाएगा ये भाई पीछा करते करते मारता है। बाप रे बाप, गया बोला ना गया। इतना दूर तक स्टैमिना दौड़ सकते हो दौड़ में, थोड़ा डिस्टेंस बना लो।
तो वो भी रहना मास्क में पे क्लास के लिए गया। से नहीं होगा मेरे को वो फिर से ओल्ड टेक्निक, एक एनिमी होता तो मैं बोल्ट से देख लेता, दो एनिमी बहुत, इसको पहले मारना पड़ेगा ये, वरना टेल से मारता है ना, दैट इज प्रिटी डिफिकल्ट टू डाइजेस्ट।
Now they're closing in on me, so run. It's time to drink one flask. And also run again. Yeah, the chat is sitting away. इसको देखो कैसे मारता है। इससे बस थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करना है, कुछ नहीं। डिस्टेंस इतना ज़्यादा मेंटेन करूँगा भाई, पीछे भी देखना होता है यार। से ज़्यादा रुकावटें ना आए। अरे भाई साहब, मैं एक सेकंड के लिए ले भाई, चला जा अपने अम्मी के कमांड में घुस जाना। अच्छा क्रूसिबल एक्स हेलम, क्रूसिबल एक्स आर्मर, क्रूसिबल गॉन्टलेट्स। साले एक्सपी भी नहीं दिया। अच्छा हट, 30,000 एक्सपी दो ऐसे बॉस को मारने के लिए। यू हैव टू नो हु होम टू किल फर्स्ट, दैट्स हाउ यू डिफीट दिस डुओ। Otherwise, if you go after attacking both of them, this is like not possible with a weapon like I am that I am using. The other one will always obliterate you from behind, side, and will third party you. That is the good word here. So we'll go out. बाप रे बाप, पूजा के बीच में वो सीखा मैं उस टाइम में, सीख के अभी आया। सो देर इज अनदर प्लेस हियर, विल गो स्ट्रेट एंड देन गो दिस वे। आई होप देर इज दिस वे इज अंडर। ओ देर इज अ बियर हियर। अरे यार मेरे पास कुछ नहीं है, हीलिंग वीलिंग का कुछ नहीं है। अभी मत मार दे, आएगा वापस आएगा, तो चिंता मत कर। आएगा तेरा प्यास मिटाएगा। और इज अ साइड टोम, मेरा हेल्थ बहुत कम है, उसको बाद में मारूंगा। कुछ नहीं है वो, सो यू सॉ दैट हाउ यूजफुल द बोल्ट इज राइट। अच्छा यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा फिर, चलो ढूंढते हैं इधर। तो ये बा ये सब है नहीं। घटता भी है रे,
to look out for the signals there. कुछ कुछ फटता भी है. 100% मुझे इधर से ही आना है. वो मुझे दिख रहा है, उसी के सामने लीवर है. But there is a chest here. पता नहीं कहाँ लेके जाएगा. ओह भाई सही है, लेकिन ये तो वहीं लेके आया जहाँ मैं जाना चाहता था. आजा आजा आजा, मैं जाके क्यों मारूं बे इन लोगों. ये लोग आके मरेगा मेरे सामने. बाप रे बाप, इसलिए मैं जाके नहीं मारता इन लोगों. बहुत हरामी है सब, झूलता रहेगा बेटी चलो तरह, और ऐसे अटैक करेगा तुम पे अंधेरे में से निकल के. उस साइड जाने के लिए रास्ता ऊपर से है. इतने बड़े जगह पे कोई नहीं है, मेरे को बिलीव नहीं हो रहा था. ऊपर से मार रहा, पानी में मार रहा हरामी. इतना इंटेलिजेंट कब से हो गया ये लोग. दिस प्लेस इज ले जाने का ही. अच्छा बड़ा सा जा रहा है, लेकिन मेरे को इन लोगों से फाइट करना है. Book 3 another crackpot. तो यही था अंदर. तो ये हम लोग को शायद ले जाएगा मूर्ति तक. अरे ये तो यहीं पे वापस लेके आ गया. मतलब कहीं और रास्ता है क्या? ऊपर जाने का रास्ता किधर है बेटा? और कौन कौन से दीवार छुपा के रखे हैं भाई? गया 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 भाई गया. अरे साला ये फिर से मेरे को देखना चाहिए था. मैं बेकार में अटैक करने चला गया हूँ. गोल्डन रून 7 यही तो ऊपर से मार रहा था सारा. शुक्रिया. पहले देखता हूँ ये चेस्ट कहीं और ले जाता है या इसमें कुछ है. ये भी कुछ कहीं और ले जाता है. रुको पहले ऊपर देख के आता हूँ मैं. बार बार सलाम भेज देता है कहीं और.
पीछे से चुप चुप करके आया। अबे यार हो क्या रहा है, स्टैचू तो इधर भी नहीं है। मैंने सोचा था यहाँ पे स्टैचू है, नहीं सॉरी उधर स्टैचू है। See where this takes me. ये तुम ही लेके आ गया भाई। वहां पे कोई दरवाजा है, आई फॉरगॉट टू चेक, चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे कोई ना कोई दरवाजा है, ऐसे क्यों देता है यार, यहाँ ढूंढो वहाँ ढूंढो, घूमते रहो यार, किधर तो वहाँ दीवार है नहीं जो हिडन, एवरीथिंग इज हिडन हियर। इधर से नहीं बे, ये अलग जगह है। रिचुअल पार्ट रिप्रेजेंट, हाँ भाई ये फ्रॉम स्ट्रक्चर का घुमाने वाला तरीका मुझे बहुत अच्छा नहीं लगा, घुमाते हैं लोग बहुत। तुमको रास्ता तो मारा था, ये कोई और जगह है ना। अरे कोई सेम जगह है, कैसे रह गया ये लोग, मैंने तो सबको मार दिया था यहाँ पे। बाप रे बाप, मतलब जाना किधर है यहाँ से, अबे ये नहीं दिख रहा था मुझे, हट दौड़ा ये कहाँ से आया, ये था क्या पहले, अबे हाँ भाई ये सभी था, लेकिन तो मेरे को दूसरा जगह पे ले जा रहा है। आई एम नॉट रीचिंग माई डेस्टिनेशन, नॉट दिस इज नॉट द ये तो एकदम पहले जगह पे पहुंचा दिया मेरे को।
using an armor. सबको ऐसे ही मारना ठीक है भाई। Came from this side. Do this one more time. We'll do this directly. Get to the top. From here there is a शायद मुझे यहाँ से फिर से उधर जाना है भाई। यहाँ पे थोड़ा उल्टा पुल्टा करके खोलना है। देखो ये गाइड के बिना तो मेरा संभव ही नहीं होता। मैं मतलब रिटर्न ट्रायल करके देखना पड़ेगा। कहाँ ले जाता है ये? यहाँ पहुँचा दिया। तो यहाँ से वापस चलता है। ये हिट एंड ट्रायल है भाई, तो कर करके देखना पड़ेगा। कुछ अलग कलर का ले जाता है शायद, तभी तुम सही जगह पे पहुँच पाओगे, ऐसा कुछ है। काम करता हूँ फिर से, मैं नीचे वाले का खुलता हूँ, ट्राई करने करते रहता हूँ ना, फिर से ये ऊपर ले जाएगा, फिर से मैं कोशिश करता हूँ। सी दूसरे वाले में जाने का। ये वाला नहीं होगा शायद। अभी यहाँ भी लूट है। ओ ये फटता है। क्रैक पॉट, क्रैक पॉट। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ डिफरेंट है, मैंने आप लोग देखे कि नहीं पता नहीं, ये सीढ़ी है। तो सीढ़ी से ऊपर चढ़ने का मैंने बोला ना, वो ट्राई करते रहना पड़ेगा। जब सीढ़ी मिला तो मैं सीढ़ी पे चढ़ा। इफ यू फॉलो माई लाइक last 1.52 minutes of this video, you will know how to get to this place. Otherwise it's impossible, it's like hidden in plain sight. ये मेरे को बहुत पहले दिख गया था, उस कहाँ से दिखा था, ऊपर से कहीं से दिखा था।
लेकिन यहाँ मैं पहुँच ही नहीं पा रहा था। अपने बाप, चलो अभी बॉस फाइट। ना मुश्किल से तो बॉस फाइट तक पहुँचा मैं। बॉस फाइट तक पहुँचने के बाद भी साला रास्ता नहीं मिल रहा है। बाल बुढ़ा बैठ के चल, रास्ता नहीं मिल रहा बाबू। यहाँ पे एक काम कर सकते हो, नहीं कर सकते हैं। हम लोग बहुत अंदर है ना, फिर तो ये ट्रैप्स के सहारे ही जाना पड़ेगा भाई, और कोई उपाय नहीं दिख रहा मुझे। देखता हूँ कहाँ ले जाता है ये भाई। हिट एंड ट्रायल भाई, दिस इज हिट एंड ट्रायल टू द लास्ट बोन। ये गलत जगह आ गया, वापस चलो, दूसरे वाले में ट्राई करता हूँ। दूसरा वाला इस साइड है, जो भी मुझे ले जाए बस। रास्ता किधर जाता है भाई? नहीं जाता ये गेट तक। ये तो भारी दुविधा हो गई भाई। बाहर निकलने के लिए भी मेरे को बॉस को तो मारना पड़ेगा ना भाई। मतलब दिमाग खराब करने वाला जगह है, तुमको आधा टाइम समझ भी नहीं आएगा क्या करना क्या है। जैसे मैं अभी घूम रहा हूँ, इधर भटक रहा हूँ, तीन हेल्थ लेके भटक रहा हूँ भाई। मुझे पता भी नहीं कि पहुँच पाऊँगा कि नहीं। ये सीढ़ी वाला पे तो पहुँच गया था भाई, क्या नहीं। लेकिन इधर से एक सेकंड फिर से जाता हूँ, ठीक है, शायद इधर से ही रास्ता है। मैं पूरा जगह चेक थोड़ी किया था। इधर से सामने उतर के तो नहीं मिला। इधर तो मेरे को कोई बक्सा दिखा नहीं। ओ बक्सा तो है, इस बक्से से जाना है आगे। ये कहाँ लिखा है? अच्छा ये वही जगह पे लेके आ गया। ही मिला, फिर से करता हूँ इसको बस। पहले रेस्ट करता हूँ। होली शीट, दैट वाज एग्जॉस्टिंग एस फोक, एग्जॉस्टिंग एस फोक। Jars of Fortunuses, कितना है यार, 10,000 भी मिला। घुमा के बॉस भी साला
ढेवा जैसा बॉस, चार एट में मर गया बॉस। ओ यहाँ पे एक बियर था ना, बियर को भी मरना था। थोड़ा फ्रस्ट्रेशन इसी पे निकालता हूँ। आजा पेटी चोट, मैं टच भी नहीं कर पाया आज का। प्लस आई गॉट माई फ्लास्क, ये लोग तो ये बियर तो ये तोड़ेगा नहीं, उससे तोड़वा सकता था। चलो वहाँ पे ये खुल गया, ये भी हो गया, इसको मार कटा देता हूँ। नेक्स्ट बॉस पे चलते हैं।